प्रणाम आप सभी को। मैं सुनीता डिमरी स्वागत करती हूँ अपने न्यू ब्लॉग में। तो दोस्तों, आशा करती हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, सब राजी खुशी होंगे। और दोस्तों, इस समय शाम का टाइम हो रहा है और मैंने बना रखी है चाय और चाय पी रही हूँ। गर्म भी हो रहा है पर बिना चाय के भी रह नहीं सकती हूँ क्योंकि आदत बन रखी है, हैबिट बन चुकी है। तो आदत से मजबूर हूँ मैं, बिना चाय के शाम का टाइम नहीं करता है। और दोस्तों, इस समय जो है चाय पीने के बाद मैं जाऊंगी अपनी क्यारियों में और क्यारी में देखती हूँ क्या क्या सब्ज़ी लगी है और आपको दिखाती हूँ। तो सबसे पहले पीऊँगी मैं चाय। आप लोग भी आइए चाय पीने के लिए। तो दोस्तों, सामने से जो है पतिदेव जी की कार भी आ चुकी है और ये आगे हैं पतिदेव जी। कार में घूम घाम के मुझे नहीं ले गए, है ना? मुझे क्यों नहीं ले गए भाई? मैं जा रही हूँ अब गेस्ट हाउस और गेस्ट हाउस में दिखाती हूँ आपको क्या क्या सब्जियाँ हो रखी है, कैसा वहाँ का आजकल माहौल है। कि यहाँ पे जो है पतिदेव जी वेट कर रहे हैं मेरा गेस्ट हाउस आने के लिए। आजकल जो है बरसात के कारण रोड भी खराब हो रखी है। ये लोग आ रखे हैं इधर घूमने के लिए। जो है आम का बगीचा है ये पूरा। इधर आम तो लोगों ने खा दिए, थोड़ा बहुत तो बचे हैं। तो दोस्तों, मैं पहुंच चुकी हूँ गेस्ट हाउस। तो ये है गेस्ट हाउस। ऐसे तो मैंने पहले की वीडियो में भी आपको गेस्ट हाउस दिखाया होगा। ये इधर बाबा जी का रूम है, यहाँ पूजा पाठ यहीं होती है। यहाँ पे तुलसी लगा रखी है। ये इधर चौलाई फूल चुकी है, बीज आ चुकी है उस पे। इधर मक्की लगा रखी है। इधर बैंगन मक्की इधर लगा रखे हैं। ये दोस्तों, ये पौधा मैंने लगाया था, क्या कहते हैं इसे, पपीते का। पिछले साल लगा दिया था मैंने, अब हो रहा है ये इतना। यहाँ पे जो है सहतूत का पेड़ है। दूसरी बिल्डिंग जो है ये है। यहाँ पे जब गेस्ट लोग आते हैं तो इधर ही ज़्यादातर रहते हैं। कोई तो ऊपर वाली बिल्डिंग में रहते हैं और कोई यहाँ। यहाँ पे जो है रात की ड्यूटी वाले काम कर रहे हैं। यहाँ पे जो है हमारे सर जी तोड़ रहे हैं नाशपाती, ये देखिए। और ये हैं कटहल के पेड़। कटहल तो जो है टॉप में लगे हैं, जो नीचे के थे वो तो सारे तोड़ चुके हैं भाई। यहाँ पे जो है ये हैं जामुन के पेड़, काफ़ी बड़े बड़े हैं। तो इस साल तो जामुन नहीं आ रखे हैं, पिछले साल तो काफ़ी जामुन आ रखे थे। और ये है यहाँ पे आड़ू का पेड़ और यहाँ पे है कटहल। और इसमें जो है छोटे छोटे कटहल हैं। ऊपर तो थोड़ा बड़े हैं पर नीचे छोटे छोटे लगे हैं, ये देखिए आप। ये सामने पे है गौशाला। अब तो गाय नहीं रहती है, पहले यहाँ गाय रहती थी, पूर्ण व्यवस्था थी गाय के लिए भी। लौकी की बेल लगा रखी है।
ये जा रहे हैं पेड़ पे कटहल तोड़ने के लिए। कटहल तो भाई टॉप में है, पता नहीं कैसे में तोड़ेंगे ये। और नीचे के फील्ड में जो है वहाँ लगा रखी है दाल बो रखी है इधर की साइड। और जो ये पेड़ हैं ये हैं सारे अमरूद के पेड़। और वो साइड में लगा रखी हैं भिंडियाँ, ये देखिए भिंडी लगा रखी हैं। और इधर की साइड हैं ये बैंगन की पौध। और इधर की साइड लगा रखी हैं मिर्च। बस यही है भाई गेस्ट हाउस में आजकल, और सब्जियां तो है नहीं। और पूरे फील्ड ऐसी पड़ा है। और सामने जो है ये है एकेश्वर ब्लॉग। ये है केले का पौधा। इसमें जो है छोटे छोटे केले होते हैं, बड़े टेस्टी होते हैं। और यहाँ पे था ये नीम का पेड़, और नीम का पेड़ जो है पिछली बार हवा से टूट गया। अब इस पे छोटी छोटी अभी टहनियाँ आ रखी हैं। तो दोस्तों अब आ चुकी हूँ मैं घर, और घर में दिखाती हूँ मैं अपनी क्यारियाँ अब। तो ये देखिए ये हो रखी है हमारी चौलाई, और ये है यहाँ पे पुदीना। भिंडियाँ तो भाई इस बार तो बहुत कम हुई, बहुत ही ज़्यादा कम। और इधर लगा रखी है मैंने बैंगन की पौध। काफ़ी दिनों से जो है बारिश भी नहीं हुई है, और पानी भी नहीं डाला मैंने। और ये है अदरक। अदरक भी कम कम है, ज़्यादा नहीं है। इस बार की फसल ऐसी है। और ये हो रहे हैं सिंगोरी, जिसको हमारे यहाँ कहते हैं मीठे करेले। और इधर लगा रखी है मैंने मूंगरी, ये देखिए। यहाँ पे जो है केले का पूरा पौधा, काफ़ी पौधे हो चुके हैं इस बार, पर इन पे पता नहीं क्या है, कीड़ा जैसा लग रहा है। और ये है तोरी गोदड़ी, जिसको हम क्या कहते हैं गोदड़ी। फूल लग चुके हैं इसमें। ये है खीरा, एक खीरा नहीं लगा है अभी, एक भी नहीं। देखते हैं, अब लग रहा है एक, बड़ी मुश्किल से भाई। एक बार तो ये पौधे जो है पूरे मुरझा गए थे, क्योंकि मैं गई घर, और घर गई तो जो है ना इनमें पानी भी किसने डालना था, अरे पानी नहीं डाला तो पौधे क्या हो गए, सूख गए। और एक खीरा जो है ये लग रहा है यहाँ पे। और ये है पूरी इधर चौलाई। और इधर सारी मैंने क्या लगा रखे हैं, मूंगरी लगा रखी है। मूंगरी तो लगा रखी है ना, पर जो है ये क्या कहते हैं इसे, बंदर। बंदर तो चपट करने में लगा है भाई, अभी दिखाऊंगी मैं आपको। और ये है हमारी लौकी की बेल, और इसमें लग रही हैं अब लौकियाँ। अब दिखाती हूँ मैं आपको। लौकी की बेल जो है काफ़ी फैल चुकी है, और लौकी भी 3-4 तो हमने खा दी हैं। अब दिखाती हूँ, इसमें लौकी लग रही हैं, लग तो रही हैं, देख तो रही हूँ मैं। आप लोगों को भी लौकी दिखाती हूँ, क्योंकि यहाँ जो है ना चलने में भी बड़ी दिक्कत आ रही है। देखिए झाड़ी झाड़ी हो रखी है ना, इसलिए। ये लग रखी हैं भाई हमारी लौकियाँ, ये देखिए आप। एक ये है, और 2-3 यहाँ पे लग रही हैं। एक गोल लौकी यहाँ लग रही है, और भी होंगी।
और नीचे से हैं। ढूंढनी पड़ रही है यहाँ लौकियाँ। और खाने वाले हैं हम दो, ठीक है। ऐसे तो बच्चे भी रहते, तो बच्चे भी कहाँ खाते हैं। और एक लौकी जो है मैंने तोड़ दी है। और इधर की साइड भी जो है, यहाँ भी मैंने कद्दू की बेल बो रखी है। और झाड़ी में कुछ नहीं दिख रहा भाई। और इधर लग रखे हैं हमारे पपीते। ये देखिए, कुछ पपीते तो पक रहे हैं और कुछ कच्चे हैं। और एक लौकी हमारी ये लगी है, तो इसको भी मैं निकाल दूंगी। और इधर की साइड भी है। ये देखिए, मेहनत करो तो हो ही जाता है यार दोस्तों। खाली बैठ बैठ के भी क्या करना है ना। तो आप लोग कमेंट्स करके बताइए आपको लौकी की सब्ज़ी कैसे लगती है, कमेंट्स ज़रूर करना। और ये 2 लौकी मैंने तोड़ दी हैं। आज बनाऊंगी मैं कोफ्ते। और यहाँ पे जो है दोस्तों, मैंने लगा रखी हैं शिमला मिर्च। और शिमला मिर्च के तो कुछ पौधे तो सूख गए हैं, पता नहीं क्यों सूख रहे हैं ये। और कुछ पौधे जो हैं ठीक है। शिमला मिर्च भी काफ़ी लगी इनमें। और इधर की साइड है कद्दू की बेल। और ये है मेरे बैंगन। बैंगन तो बहुत सारे लगे इनमें, बंदरों ने भी खाए और हमने भी, अभी भी लग रहे हैं इनमें। थोड़ा आजकल पानी की कमी है, बारिश नहीं हो रही इसलिए। ये है हमारी मिर्च। मिर्च की एक बार दोबारा गुड़ाई करनी थी, तो आज तो मैंने कुछ नहीं किया, आज जो है बैठी रही। और इधर हैं ये मूली। यहाँ पे हो रखा है ये जख्या, बहुत ज़्यादा खुशबू आती है इसमें। हरी सब्जी में डालो, बहुत टेस्टी होती है सब्जी। ये बैंगन लग रहे हैं। कल तो मैंने सारे बैंगन निकाल दिए थे। कल बंदर आया, बंदर ने यहाँ चपाट कर दिया था। ये बैंगन लग रहे हैं छोटे छोटे। बड़े बैंगन तो मैंने सारे निकाल दिए। यहाँ पे जो है अमरूद का पेड़ लगा रखा है मैंने। इसमें देखिए अभी छोटे छोटे अमरूद आ रखे हैं, बहुत मीठे अमरूद होते हैं। और इधर फूल। और एक अमरूद का पेड़ ये है, ये भी मैंने अभी 1 साल 2 साल हुए होंगे भाई इसे लगाए हुए। और इसमें अमरूद आ गए, देखिए ये भी फूल का पौधा। और कल बंदर आया, बंदर ने सारी मूंगरी चपट कर दी। ये देखिए कुछ नहीं रखा, ये देखिए सारी खा दी उसने। अभी तो इनमें बीज भी नहीं, छोटे छोटे थे बीज भी, अब बन रहे थे। ये देखिए उसने सारे खा दिए रे राम। यहाँ तक 2-4 दिन में ना होने वाली थी। यहाँ देखिए कुछ नहीं रखा उसने, पता तब गुस्सा आया ना मुझे बंदर को देख के। मैं स्कूल जा रखी थी और पता नहीं किस समय आया, वो पता ही नहीं चला, सारे खा दिए उसने। है ना, जब मेहनत करो। ये बंदर लंगूर जंगली जानवर ना पूरा नुकसान कर देते हैं। और यहाँ मैंने हल्दी लगा रखी है। तो चलो कोई बात नहीं, क्या कर सकते हैं। और आपको दिखाती हूँ मैं। यहाँ पे देखिए बेल है, यहाँ पे एक छोटी सी बेल है। इसमें देखो करेला आ रखा है। 3 करेले निकाल दिए मैंने इससे। एक आज निकाला, एक एक हो रहा है, इससे ज़्यादा नहीं हो रहे। इसमें मैंने वो भी नहीं लगा रखा है ना, क्या कहते हैं उसे, झटके ठमान जैसे इस पे लगा रखा है, इस लौकी की बेल पे। ये मैंने बाद में बोई है, क्योंकि बाद में लौकियाँ टेस्टी होती है सर्दियों के टाइम पे, तो ये देर में बोई मैंने। और यहाँ पे भी मैंने पपीते के पेड़ लगा रखे हैं। इधर की साइड ये क्या कहते हैं, कद्दू की बेल। और ये हो रखी है गिलोई। गिलोई लगाई थी मैंने, तो ये हो रही है गिलोई। तो यही है दोस्तों,
इधर भी एक पपीते का पेड़ और हो गया है और ये है केले का पौधे, केले आने वाले हैं इन पे। तो ये है दोस्तों मेरा किचन गार्डन। और अब जो है मैं वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में।